अमेजिंग सा फोटोशूट होने वाला है क्योंकि यू एन आई इंटरनेशनल ने एक बड़ा अच्छा सा कवर शूट ऑर्गेनाइज किया है. सो मीनाक्षी एंड गौरी हैव डिजाइंड दिस आउटफिट दैट आई एम वेयरिंग एंड आई कैन डेफिनेटली से दैट आई एम लुकिंग रियली नाइस क्योंकि आई थिंक देयर टेस्ट इज रियली कूल. सो आई एम लविंग इट एंड वी आर अबाउट टू शूट नाउ. भी स्टार्ट करने वाले हैं. इट्स अ कवर शूट एंड आई थिंक दिस अटायर जस्ट मेक्स मी ग्लो. सो आई एम रियली हैप्पी टू बी यू नो वेयरिंग दिस एंड वेयरिंग मीनाक्षी एंड गौरी राइट नाउ. किस ब्रांड के लिए शूट हो रहा है? किस मैगजीन के लिए? किसी मैगजीन के लिए शूट हो रहा है? जी मैगजीन के लिए शूट हो रहा है. रजित किस लिए शूट हो रहा है? कौन से मैगजीन? ये रैनम लामुरा के कवर पेज के लिए शूट हो रहा है एंड इट्स लार्जर देन लाइफ कवर शूट एंड आई एम रियली रियली एक्साइटेड दैट यू नो आई एम गोना बी लुकिंग लाइक दिस ऑन द कवर. सो क्या थीम है शूट की? अब आपने पूरा एक बहुत इंटरेस्टिंग बहुत खूबसूरत सा So we wanted to do something different, जो मैं हमेशा करती हूँ and because I have an Indian look, I wanted to make little bit of, you know, थोड़ा सा Western touch, थोड़ा सा Indian look. So I think it's a very good amalgamation of Indian and Western. And I like the way the hair is done and the makeup artist has done a great job. Give me her name na. Radhika, let me say that. Ready? So I love the way my hair is styled and I love the makeup done by Radhika. She's done a fab job. Kyunki usually, kyunki I have a very Indian face, so you know, to create a little Western look becomes a challenge and I'm really excited that this is what has come out of Radhika's hand. And yeah, so I'm looking forward to the shoot. Rajit, what is the first reaction moment, the moment you and I or Rahul approach you to be a part of this photo shoot? So when I came to know that I'm going to do a cover, you know, obviously hamesha ye rehta hai ki team kaun si hai and whom am I going to shoot with. And the moment I entered, I was like, oh, this is home, let's do it. To bahut achhi vibe hai, team is very friendly and very nice. And I think achhe team ke sath jab kaam karte hai na to output bahut acha aata hai. So I'm thankful to Rahul actually to actually have you know thought of me. And yeah, I'm really really looking forward to this. What are the three things or you know the important aspect of you look into whenever you associate yourself with any brand? When it comes to designing and styling, for me comfort comes first. If I'm pulling up my dress or pulling down my dress to be comfortable, I'm not, you know, that's not fashion for me. So comfort. And second is, I think, colors. I love colors, though I'm wearing a very nice beige color right now, but I love bright colors on me. So that is something that I look forward to doing. And I love the setup here. You know, jab hum photo shoot ke liye aate hain, toh we are very excited to see ki hamara setup kaisa hai. How's the, you know, look going to be. And I like the way it's little, you know, thoda sa Indian bhi hai, thoda sa Western bhi hai. So it's really nice. The feel of the set is very, very nice. Okay, well, apart from this, what else is happening on professional front? Lots is happening. Actually, lockdown ke baad, like everyone knows, everyone just kind of went into hibernation. But hum sab ab hibernation se bahar aa rahe hain. And ab I am considering a couple of shows and hoping that exactly the way I'm hoping, waisa kuch ho. Aur kuch web shows bhi hain, kuch television shows bhi hain. I think by December I should start rolling in. अब मुझे अपने ये डरपोक वाले जोन से निकलना पड़ेगा, ब्रेव होना पड़ेगा और सेट पे जाना पड़ेगा, which is going to happen very soon. जिस तरह से वेब सीरीज का अब मैं कहूँगा क्रांति आई है, हाँ, बिल्कुल, अनगिनत आश्रम बॉबी देवल लेना, करेक्ट, टर्निंग पॉइंट फॉर हिम, यस. डू यू थिंक एक नया जोनर तैयार हो गया है, एक नया प्लेटफॉर्म तैयार, हालांकि बहुत पहले से हो चुका है लेकिन बहुत बढ़िया बड़ा प्लेटफॉर्म तैयार हो गया है जहाँ पे आप कितने बड़े स्टार हैं, कितने बड़े सेलिब्रिटी हैं, वो इंपॉर्टेंट नहीं करता, कंटेंट बहुत इंपॉर्टेंट करता है. यार इट्स अ ड्रीम कम ट्रू एरा जिसको बोल सकते हैं, जो शुरू हुआ है, जैसे आपने कहा क्रांति हो गई है लिटरली ऑफ क्रिएटिवनेस ऑफ यू नो. एक टाइम था जब आप मैं कई लोगों को मिलती थी जो कहते थे कि यार हमारे पास बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है लेकिन चैनल अप्रूव नहीं कर रहा है, या यू नो वेट करते थे कि कईयों के पास स्टोरी बहुत अच्छी होती थी, राइटर्स बहुत अच्छे होते थे, बट टू कंसेप्चुलाइज इट, बट टू एक्चुअली शो इट टू द ऑडियंस, वो जर्नी नहीं पूरी कर पाते थे, विच नाउ इज हैपनिंग. अब आप जो सोचते हैं आप इमीडिएटली कुछ नहीं होता तो यूट्यूबर्स एंड अप पुटिंग ऑन यूट्यूब, विच इज़ ब्यूटिफुल. ये टाइम आई थिंक अब क्रिएटिवली एक आई थिंक हमारे सिनेमा का बोल सकते हैं या टेलीविजन का बोल सकते हैं या एज अ होल एज क्रिएटिव जो बोल सकते हैं, आई थिंक इट इज़ द बेस्ट एरा एंड आई एम वेरी लकी कि मैं इस वक्त यू नो एज एन एक्टर मौजूद हूँ जब ये टर्न ओवर हो रहा है. आई नो दैट 10 ईयर्स लेटर आई विल बी लुकिंग बैक टू इट, सो इट्स रियली नाइस. दलजीत कितनी ज़्यादा लिबर्टी मिल जाती है जब हम वेब सीरीज की बात करते हैं, जिस तरह का डिजिटल कंटेंट आज की तारीख में आ रहा है और उस आज़ादी के साथ जिम्मेदारी भी आती है. जी बिल्कुल, एक नया यू नो एक संशोधन चल रहा है कि इस पे भी सेंसर होना चाहिए कि बिल्कुल होना चाहिए यार. और आई थिंक ये तो एक ऐसा माध्यम है जहाँ बच्चे बड़े सबके पास मोबाइल है.
आप दूध वाले को देखेंगे साइकिल पे, उनके या उनके बच्चे या हमारे बच्चे, सब एवरीबॉडी हैज मोबाइल्स नाउ, विच इज़ स्केरी बिकॉज पहले हमारे जब मोबाइल्स नहीं होते थे तो यू नो आर पेरेंट्स यूज टू टेल अस कि हम ये देख सकते हैं, चलो सब रूम में जाओ, तो हमारे पास रूम में जाने के बाद कुछ करने को नहीं होता था. बट नाउ इट्स लिटिल स्केरी. तो सेंसर होना चाहिए, डेफिनेटली एक लाइन होनी चाहिए, एक मर्यादा होनी चाहिए जहाँ आप एक स्टोरी बताना और एक हद को क्रॉस करना कि यार कोई भी देख ले, यू नो, वो डेफिनेटली होना चाहिए. एंड आई एम वेरी हैप्पी कि ये यू नो ये बातें हो रही हैं और कई यू नो लॉट ऑफ थिंग्स आर कमिंग इन प्लेस. एंड आई थिंक धीरे धीरे डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी हो, बिकॉज पीपल शुड नॉट टेक ड्यू एडवांटेज ऑफ द फैक्ट कि आप क्रिएटिवनेस के साथ कुछ गलत भी यू नो चलो कोई बात नहीं, दैट कोई बात नहीं शुड नॉट हैपन. It means you are saying digital on digital platform sensor as well. Definitely. मतलब unnecessary नहीं होना चाहिए. If the story is there, let them show what they have to show. But don't make it about you know, don't make it about nudity. Don't make it like story को nudity के around मत कीजिए. लेकिन अगर nudity story में आती है, then I still genuinely understand. So there has to be a, I think, an understanding.